ये तो पता ही ना कि फिल्म कौन सी बनाएंगे, स्क्रिप्ट वगैरह क्या है। अरे सलीम भाई, स्क्रिप्ट की टेंशन मत लो, स्क्रिप्ट मेरे पास आएगी, एकदम न्यू है, आज तक किसी ने बनाई भी नहीं इसमें की फिल्म। ये हुई वकील साहब तुम्हारी बात, तुम 1200 करोड़ मुझे कम के ही रहोगे। क्या स्क्रिप्ट है बताओ। सलीम भाई, स्क्रिप्ट होगी अपनी भूत के ऊपर, एक लड़की होगी, भूत उसे डराएगा, ऐसा फिल्म बनाएंगे हम। माँ का भोसड़ा भूत की फिल्म की, कोई फिल्म है ये भूत की जिस पर कुछ स्क्रिप्ट ना होती, वो भूत की फिल्म लिया है।